पीछे से मुर्गी की आवाज आई। वादा करो तुम वापस आओगे। मुर्गा दौड़ता हुआ आया। उसने अपने पंख फैलाकर बिल के सामने खड़ा हो गया ताकि पानी अंदर न जाए। एक घने जंगल में एक मुर्गा और मुर्गी का जोड़ा रहता था। दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे। कुछ ही दिनों में मुर्गी अंडे देने वाली थी, इसलिए वो घोंसले में ही रहने लगी। तुम चिंता मत करो, मैं रोज तुम्हारे लिए खाना लेकर आऊंगा। लेकिन जंगल में उस समय सूखा पड़ा था। पास में खाना मिलना मुश्किल हो गया था। एक शाम जंगल पर अजीब सा सन्नाटा छाया हुआ था। आसमान में काले बादल धीरे धीरे घिर रहे थे और ठंडी हवा पेड़ों की शाखाओं को ऐसे हिला रही थी मानो कोई अनहोनी होने वाली हो। मुर्गा कुछ देर तक चुपचाप खड़ा रहा। उसकी आंखों में चिंता साफ झलक रही थी। फिर उसने भारी आवाज में कहा, अगर मैं आज दूर जंगल में नहीं गया तो हम सब भूखे रह जाएंगे। वहां मत जाओ, वहां सिर्फ अंधेरा ही नहीं, मौत भी इंतजार करती है। मैंने सुना है वहां खतरनाक जानवर घूमते हैं जो किसी पर भी रहम नहीं करते। मुर्गा कुछ पल के लिए ठहर गया। उसने मुर्गी की आंखों में देखा। वहां डर था, प्यार था और उसे खो देने का खौफ भी। लेकिन फिर उसने नजरें फेर ली। अगर मैं नहीं गया तो शायद हम धीरे धीरे भूख से मर जाएंगे। कम से कम मैं कोशिश तो कर सकता हूं, चाहे उसकी कीमत मेरी जान ही क्यों ना हो। मुझे खाना नहीं चाहिए, बस तुम वापस आ जाओ। कुछ पल के लिए दोनों के बीच खामोशी छा गई। सिर्फ हवा की सरसराहट और दिल की धड़कनों की आवाज सुनाई दे रही थी। मुर्गा धीरे धीरे मुड़ा। उसके कदम भारी थे, जैसे हर कदम उसे अपने घर से, अपने प्यार से दूर ले जा रहा हो। पीछे से मुर्गी की आवाज आई, वादा करो तुम वापस आओगे। मुर्गा एक पल के लिए रुका, लेकिन उसने पीछे मुड़कर नहीं देखा। बस इतना कहा, अगर किस्मत ने साथ दिया तो जरूर। और फिर वो घने अंधेरी जंगल में गायब हो गया, जहां हर परछाई में खतरा था और हर कदम पर मौत छिपी बैठी थी। मुर्गी वहीं खड़ी रह गई, आंखों में आंसू, दिल में डर और मन में एक ही सवाल। घना जंगल अब पूरी तरह अंधेरे में डूब चुका था। ऊपर घने पेड़ों की शाखाएं आपस में इस तरह उलझी थीं कि चांद की रोशनी भी जमीन तक पहुंचने से डर रही थी। हर तरफ अजीब सी खामोशी थी और उसी खामोशी के बीच कहीं दूर किसी जानवर की डरावनी आवाज गूंज उठी। मुर्गा धीरे धीरे कदम बढ़ा रहा था। उसके दिल की धड़कन इतनी तेज थी कि मानो हर शिकारी उसे सुन सकता हो। अचानक पीछे सूखे पत्तों पर किसी के चलने की आवाज आई। उसने धीरे से पीछे मुड़कर देखा और उसकी सांसें थम गईं। अंधेरे में दो चमकती हुई आंखें धीरे धीरे उसकी तरफ बढ़ रही थीं। वो एक सियार था, दुबला, चालाक और भूख से पागल। सियार के चेहरे पर एक डरावनी मुस्कान फैल गई। वो धीरे धीरे मुर्गी की चारों ओर घूमने लगा, जैसे अपनी शिकार का मजा ले रहा हो। 2 दिनों से मैं भूखा था और आज खुद खाना चलकर मेरे पास आ गया। मुर्गे के पैरों से जैसे जमीन खिसक गई। उसका गला सूख गया। वो भागना चाहता था, लेकिन शरीर ने साथ देना जैसे छोड़ दिया था। सियार और पास आया। उसकी आंखों में बेरहमी साफ झलक रही थी। आज तो अच्छा शिकार मिला है, तुझे खाकर मेरी भूख भी मिटेगी और मजा भी आएगा। मुर्गे की आंखों के सामने अपनी मुर्गी का चेहरा घूम गया, उसके अंडे, उनका छोटा सा घर। अगर मैं आज मर गया तो उनका क्या होगा? उसकी आंखों में डर के साथ साथ एक बेबसी भी थी। लेकिन उसी डर के बीच उसके दिमाग में एक आखिरी उम्मीद चमकी। उसने कांपती आवाज में कहा, रुको, प्लीज मुझे मत मारो। ओ, तो अब जान की भीख मांगी जा रही है। यहां जंगल में दया नहीं मिलती, सिर्फ मौत मिलती है। अगर तुम मुझे छोड़ दोगे तो मैं तुम्हें एक मोटा चूहा ला कर दूंगा, इतना बड़ा कि तुम्हारी भूख भी शांत हो जाएगी। सियार की आंखें सिकुड़ गईं। वो कुछ पल चुप रहा,
जैसे सोच रहा हो। चूहा? तुम्हें लगता है मैं इतना मूर्ख हूं कि अपने सामने के शिकार को छोड़ दूं किसी अनजान उम्मीद के लिए? मेरे घर पर मेरी पत्नी मेरा इंतजार कर रही है। वो अंडे देने वाली है। अगर मैं नहीं लौटा तो वो अकेली रह जाएगी, भूखी मर जाएगी। ठीक है, मैं तुम्हें छोड़ता हूं, लेकिन सिर्फ आज के लिए। अगर तुम वापस नहीं आए तो मैं तुम्हें ढूंढकर सिर्फ तुम्हें ही नहीं, तुम्हारे पूरे परिवार को खत्म कर दूंगा। और याद रखना, जंगल अपने वादे कभी नहीं भूलता। मुर्गा कांपते हुए पीछे हटा और फिर अपनी पूरी ताकत से वहां से भाग गया। लेकिन भागते भागते उसके दिल में एक बोझ उतर चुका था। अपनी जान बचाने के लिए उसे किसी और की जान लेनी पड़ेगी। कुछ ही दिनों में उस जंगल का माहौल बदल गया। हवा में एक अजीब सा डर घुल गया था। पत्तों की सरसराहट भी अब किसी अनजाने खतरे की आहट लगने लगी थी। जानवर धीरे धीरे बात करते, छुप छुप कर चलते, मानो हर कोई किसी आने वाले तूफान का इंतजार कर रहा हो। और फिर एक सुबह धरती हल्के हल्के कांपने लगी। दूर से भारी कदमों की गूंज सुनाई दी। पेड़ों पर बैठे पक्षी अचानक उड़ गए। बंदर पेड़ों की ऊंची शाखाओं पर चढ़कर छिप गए। हिरणों के झुंड भागते हुए झाड़ियों में खो गए। और तभी घने पेड़ों के बीच से एक विशाल आकृति उभरी। वो एक शेर था। उसने एक जोरदार दहाड़ लगाई। उस दहाड़ से पूरा जंगल गूंज उठा, जैसे खुद धरती ने भी उसकी सत्ता को स्वीकार कर लिया हो। उस दिन से वो शेर उस इलाके का नया राजा बन गया। अगले ही दिन शेर ने जंगल के सभी जानवरों को एक खुले मैदान में इकट्ठा होने का आदेश दिया। धीरे धीरे हर तरफ से जानवर आने लगे। हिरन, बंदर, लोमड़ी, हाथी, भालू, सबकी आंखों में डर और जिज्ञासा थी। बीच में एक बड़ा पत्थर था और उस पर बैठा था शेर, राजसी अंदाज में, शांत, लेकिन भीतर छिपी ताकत साफ महसूस हो रही थी। चारों तरफ सन्नाटा छा गया। ये जंगल अब मेरा है और यहां अब मेरे नियम चलेंगे। इस जंगल में अब कोई भी किसी को धोखा नहीं देगा। जो भी ऐसा करेगा उसे ऐसी सजा मिलेगी कि बाकी सबके लिए एक मिसाल बन जाएगी। किसी की हिम्मत नहीं हो रही थी कुछ बोलने की। तभी भीड़ के पीछे से एक धीमी, कांपती हुई आवाज आई। महाराज, मुझे न्याय चाहिए। डरो मत, जो सच है वो कहो। कुछ दिन पहले मेरे 2 छोटे छोटे बच्चे थे। वो मेरे दिल के टुकड़े थे, लेकिन एक दिन एक निर्दयी ने मेरी आंखों के सामने मेरे एक बच्चे को मुझसे छीन लिया। कुछ जानवर आपस में फुसफुसाने लगे। शेर की आंखें सख्त हो गई। किसने किया ये? एक मुर्गा ने। ये सुनते ही कुछ जानवर चौंक गए। उसने अपनी जान बचाने के लिए मेरे मासूम बच्चे को एक सियार को दे दिया। महाराज, मेरा बच्चा कभी वापस नहीं आएगा। मैं हर रात उसकी आवाज सुनती हूँ, उसकी याद में तड़पती हूँ। मुझे न्याय चाहिए, नहीं तो इस जंगल में कोई भी सुरक्षित नहीं रहेगा। हर जानवर के मन में एक ही सवाल था, क्या सच में कोई अपनी जान बचाने के लिए इतना गिर सकता है? अगर ये सच है तो वो मुर्गा इस जंगल के कानून का सबसे बड़ा अपराधी है। उसे तुरंत मेरे सामने पेश किया जाए। मुर्गे धीरे धीरे आगे बढ़ता है, सिर झुका हुआ, पंख धूल से सने हुए और दिल पछतावे से भारी। क्या ये सच है? मैंने अपनी जान बचाने के लिए। अपनी जान बचाना गलत नहीं है, लेकिन किसी निर्दोष की जान लेकर नहीं। मुर्गी की आंखों से आंसू टपक पड़े। एक बूढ़ा हाथी आगे बढ़ रहा था। धीरे धीरे वो शेर के सामने आकर रुका। गलती बड़ी है, लेकिन सजा ऐसी होनी चाहिए जो सिर्फ दर्द ना दे। उसने मुर्गे की तरफ देखा।
बल्कि उसे अपनी गलती का एहसास कराए और उसे सुधारने का मौका भी दे। अब सबकी नजरें शेर पर थीं। फैसला अब उसी को करना था। शेर ने एक गहरी दहाड़ लगाई। मुर्गा, तुमने जो किया वो एक बड़ा अपराध है, लेकिन तुमने अपनी गलती को स्वीकार किया है। और जंगल में न्याय का मतलब सिर्फ सजा देना नहीं, बल्कि संतुलन वापस लाना है। इसलिए आज से तुम पूरे जंगल के लिए खाना जुटाओगे। तुम हर उस जानवर की मदद करोगे जिसे तुम्हारी वजह से दुख पहुंचा है, और तब तक ये करते रहोगे जब तक तुम्हारे कर्म तुम्हारे अपराध से बड़े नहीं हो जाते। जंगल में एक हलचल सी हुई। किसी को यह सजा कम लगी, किसी को न्यायपूर्ण। इस सजा को स्वीकार करता हूं और वादा करता हूं कि मैं अपने हर कर्म से अपनी गलती को सुधारने की कोशिश करूंगा। शाम धीरे धीरे जंगल पर उतर रही थी। आसमान लाल होता जा रहा था, जैसे डूबता सूरज भी किसी दर्द में जल रहा हो। घोंसले के पास ठंडी हवा बह रही थी, लेकिन उस हवा से ज्यादा ठंड अब दोनों के रिश्ते में उतर चुकी थी। मुर्गी घोंसले के पास खड़ी थी। उसकी आंखें नम थीं, पर उनमें सिर्फ आंसू नहीं थे, उनमें दर्द था, हैरानी थी। मुर्गा उसके सामने सिर झुकाए खड़ा था। उसके पंख धूल से भरे थे, लेकिन आज पहली बार उसे अपने शरीर से ज्यादा अपनी आत्मा भारी लग रही थी। कुछ पल तक दोनों के बीच सिर्फ खामोशी थी। क्या ये सच है? मुर्गी की आंखों से आंसू निकल पड़े। तुमने अपनी जान बचाने के लिए एक माँ से उसका बच्चा छीन लिया। मैंने हमेशा सोचा था कि तुम सिर्फ मेरे पति नहीं हो, तुम मेरे बच्चों के पिता हो, उनकी सुरक्षा हो। लेकिन आज मुझे समझ नहीं आ रहा, जिसने किसी और के बच्चे को मौत के हवाले कर दिया, वो हमारे बच्चों की रक्षा कैसे करेगा? मैं मजबूर था। मजबूर? हर गलती के पीछे यही एक शब्द क्यों होता है? जब सियार ने मुझे पकड़ा, उस पल मुझे सिर्फ तुम्हारा चेहरा दिख रहा था, तुम और हमारे बच्चे। मुझे लगा अगर मैं मर गया तो तुम अकेली रह जाओगी। तो तुमने किसी और को अकेला कर दिया। तुम जानते हो एक माँ के लिए उसका बच्चा क्या होता है? मैं हर रात इन अंडों को अपने नीचे छुपाकर सोती हूँ, कहीं इन्हें ठंड ना लग जाए। और तुमने किसी माँ की गोद हमेशा के लिए सूनी कर दी। डर गया था। डर इंसान को कमजोर बनाता है, लेकिन दूसरों का दर्द भूल जाना वो दिल को छोटा बना देता है। हर पल उस बच्चे की चीख सुनता हूँ। मैंने अपनी जान तो बचा ली, लेकिन उस दिन से मैं अंदर से मर गया हूँ। अगर हो सके तो मुझे सजा भी दो, लेकिन मुझसे यूं नफरत मत करो। नफरत तुमसे नहीं है, दर्द इस बात का है कि जिसे मैं सबसे अच्छा समझती थी, आज वही मेरी नजरों में सबसे छोटा हो गया। उस रात दोनों एक ही घोंसले में थे, लेकिन पहली बार उनके बीच सिर्फ खामोशी नहीं थी, बल्कि एक ऐसा दर्द था जिसने उनके प्यार के बीच एक गहरी दरार डाल दी थी। हर सुबह जब सूरज उगता, जंगल में नई रोशनी फैलती, लेकिन उसके दिल में वही अंधेरा बना रहता। वो रोज बहुत जल्दी उठता, चुपचाप घोंसले से निकलता, बिना किसी से नजर मिलाए। अब उसके कदमों में वो जल्दी नहीं थी, बल्कि एक बोझ था, पछतावे का बोझ। वो चूहिया के बिल के पास जाता, धीरे से कुछ दाने रख देता, कभी जंगली फल, कभी अनाज। कभी कभी दूर खड़ा होकर देखता, चूहिया अपने बचे हुए बच्चे को सीने से लगाए बैठी होती। एक दिन उसने हिम्मत जुटाई, वो थोड़ा पास गया, लेकिन चूहिया तुरंत अपने बच्चे को पीछे छुपा ली। उसकी आंखों में डर नहीं था, नफरत थी। मुर्गा वहीं रुक गया, सिर झुका लिया। मैं कुछ नहीं लेने आया, बस तुम्हारी मदद करना चाहता हूं। चूहिया चुप रही। मुर्गा बिना कुछ बोले दाने रखकर लौट गया।
दिन गुजरते गए। मुर्गा रोज आता, रोज कुछ छोड़ जाता और बिना कुछ कहे चला जाता। कभी बारिश होती, वो भीगता हुआ भी आता। कभी तेज धूप होती, फिर भी नहीं रुकता। उसके पंख अब पहले जैसे चमकदार नहीं रहे थे, कमजोर हो गए थे, लेकिन उसकी कोशिशें कम नहीं हुई। एक दिन चूहिया ने देखा, मुर्गा दूर बैठा है और उसका बच्चा अकेले बाहर खेल रहा है। एक पल के लिए उसका दिल कांपा। अगर ये चाहता तो मेरे इस बच्चे को भी नुकसान पहुंचा सकता था। लेकिन मुर्गा सिर्फ देख रहा था, आंखों में एक अजीब सी नरमी के साथ। उस दिन पहली बार चूहिया के दिल में नफरत के साथ एक सवाल भी उठा। क्या ये सच में बदल गया है? एक शाम तेज बारिश हो रही थी, बिजली चमक रही थी, बादल गरज रहे थे। चूहिया का छोटा सा बिल पानी से भरने लगा। वो घबरा गई। तभी मुर्गा दौड़ता हुआ आया। उसने अपने पंख फैलाकर बिल के सामने खड़ा हो गया ताकि पानी अंदर न जाए। वो खुद भीग रहा था, कांप रहा था, लेकिन हटा नहीं। चूहिया ने पहली बार उसे ध्यान से देखा। उसकी हालत खराब थी, लेकिन उसकी आंखों में कोई डर नहीं था। बस एक कोशिश थी कुछ सही करने की। बारिश थोड़ी थमी। मुर्गा वहीं बैठ गया, थका हुआ, और फिर उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। मैंने बहुत बड़ा पाप किया है। हर रात मैं उस बच्चे की चीख सुनता हूँ। मैं खुद को कभी माफ नहीं कर पाऊंगा, लेकिन अगर मैं कुछ अच्छा कर सकूं तो शायद उसका दर्द थोड़ा कम कर सकूं। एक माँ का दर्द कभी खत्म नहीं होता। तुमने अपने अपराध को छुपाया नहीं, तुम उससे भागे नहीं। तुम हर दिन उसे ठीक करने की कोशिश कर रहे हो। मैं तुम्हें माफ करती हूँ। मुर्गा जैसे सुन ही नहीं पाया। उसने धीरे से सिर उठाया। आंखों में हैरानी थी और आंसू भी। गलती करने वाला बड़ा नहीं होता, उसे सुधारने वाला बड़ा होता है। दूर खड़ी मुर्गी ये सब देख रही थी। वो धीरे धीरे आगे बढ़ी। मुर्गा उसे देखकर डर गया, जैसे फिर से सब कुछ खो देगा। मुर्गी उसके सामने आकर रुकी। मैंने सब देखा। तुम्हारी गलती बहुत बड़ी थी, लेकिन तुमने उसे छुपाया नहीं, तुमने उसे बदला है। हर कोई गलती करता है, लेकिन हर कोई उसे सुधारने की हिम्मत नहीं रखता। मैं भी तुम्हें माफ करती हूँ। उस दिन के बाद जंगल में सिर्फ एक कहानी नहीं बदली, एक दिल बदला, एक रिश्ता बदला, और एक मुर्गा सच में बेहतर बन गया। और शायद यही सबसे बड़ी जीत थी। गलती से नहीं, सुधार से पहचान बनती है।